देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सुख स्वरूप रघुवंश मनि, मंगल मोद निधान। ते सोवत कुश डासि मही, विधि गति अति बलवान। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जो सुख स्वरूप रघुवंश शिरोमणि श्री रामचंद्र जी मंगल और आनंद के भंडार हैं, वे पृथ्वी पर कुशा बिछाकर सोते हैं। विधाता की गति बड़ी ही बलवान है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। राम सुना दुख कानन काऊ, जीवन तरु जिम जोगवै राऊ। पलक नयन फनि मनि जेहि भांति, जोगवै जननी सकल दिन राति। श्री रामचंद्र जी ने कानों से भी कभी दुख नाम नहीं सुना। महाराज स्वयं जीवन वृक्ष की तरह उनकी सार संभाल किया करते थे। सब माताएं भी दिन रात उनकी ऐसी सार संभाल करती थीं, जैसे पलक नेत्रों की और सांप अपने मणि की करते हैं। ते अब फिरत विपिन पदचारी, कंद मूल फल फूल आहारी। धिग कैकई अमंगल मूला, भैसी प्राण प्रियतम प्रतिकूला। वहीं श्री रामचंद्र जी अब जंगलों में पैदल फिरते हैं और कंदमूल तथा फल फूलों का भोजन करते हैं। अमंगल की मूल कैकेयी को धिक्कार है, जो अपने प्राण प्रियतम पति से भी प्रतिकूल हो गई। मैं दिग दिग यग उदधि अभागी, सब उत्पात भयउ जेहि लागी। कुल कलंक कर सुजस विधाता, साई दोह मोहि कीन कुमाता। मुझ पापों के समुद्र और अभागे को धिक्कार है, जिसके कारण ये सब उत्पात हुए। विधाता ने मुझे कुल का कलंक बनाकर पैदा किया और कुमाता ने मुझे स्वामी द्रोही बना दिया। सुनि सप्रेम समुझाव निसादु, नाथ करिय कत बाद विसादु। राम तुम्हि प्रिय तुम प्रिय रामहि, यह निर्जो सुदो सुविधि बामहि। यह सुनकर निषाद राज प्रेम पूर्वक समझाने लगे, हे नाथ आप व्यर्थ विषाद किस लिए करते हैं। श्री रामचंद्र जी आपको प्यारे हैं और आप श्री रामचंद्र जी को प्यारे हैं, यही निचोड़ निश्चित सिद्धांत है। दोष तो प्रतिकूल विधाता को है। विधि बाम की करनी, कठिन जहि मातु कीन्हि बावरी। तेहि राति पुनि पुनि करहि, प्रभु सादर सरहना रावरी। तुलसीन तुम सो राम प्रीतम, कहतहु सौहें किए। परिणाम मंगल जानि, अपने आनिए धीरज हिए। प्रतिकूल विधाता की करनी बड़ी कठोर है। जिसने माता कैकेयी को बावली बना दिया, उसकी मति फेर दी। उस रात को प्रभु श्री रामचंद्र जी बार बार आदर पूर्वक आपकी बड़ी सराहना करते थे। तुलसीदास जी का निषाद राज कहते हैं कि श्री रामचंद्र जी को आपके समान अतिशय प्रिय और कोई नहीं है। मैं सौगंध खाकर कहता हूँ, परिणाम में मंगल होगा, यह जानकर आप अपने हृदय में धैर्य धारण कीजिए। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। अंतर जामी राम सकुच, सप्रेम कृपायतन। चलिय करिय विश्राम, यह विचार दृढ़ आनि मन। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। श्री रामचंद्र जी अंतर्यामी तथा संकोच, प्रेम और कृपा के धाम हैं। यह विचार कर और मन में दृढ़ता लाकर चलिए और विश्राम कीजिए। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। सखा बचन सुनि उर धरि धीरा, बास चले सुमिरत रघुबीरा।
यह सुधि पाई नगर नर जारी, चले बिलोकन आरत भारी। सखा के वचन सुनकर हृदय में धीरज धरकर श्री रामचंद्र जी का स्मरण करते हुए भरत जी डेरे को चले। नगर के सारे स्त्री पुरुष यह श्री रामचंद्र जी के ठहरने के स्थान का समाचार पाकर बड़े आतुर होकर उस स्थान को देखने चले। पर दक्षिणा कर करहि प्रणामा, देहि कह कहीं खोरि निकामा। भरि भरि बारी बिलोचन लेहि, बाम विधातहि दूषण देहि। वे उस स्थान की परिक्रमा करके प्रणाम करते हैं और कैकेयी को बहुत दोष देते हैं, नेत्रों में जल भर भर लेते हैं और प्रतिकूल विधाता को दूषण देते हैं। एक सराहि भरत सनेहु, को कह नृपहि निबाहु नेहु। निंदहि आप सराहि निषादहि, को कहि सकहि विमोह विषादहि। कोई भरत जी के स्नेह की सराहना करते हैं और कोई कहते हैं कि राजा ने अपना प्रेम खूब निभाया। सब अपनी निंदा करके निषाद की प्रशंसा करते हैं। उस समय के विमोह और विषाद को कौन कह सकता है। यही विधि राति लोग सब जागा, भावानुसार गुदारा लागा। गुरहि सुनाव चढ़ाई सुहाई, नई नाव सब मातु चढ़ाई। इस प्रकार रात भर सब लोग जागते रहे। सवेरा होते ही खेवा लगा। सुंदर नाव पर गुरु जी को चढ़ाकर फिर नई नाव पर सब माताओं को चढ़ाया। दंड चारि मह सब पारा, उतरि भरत तब सब ही संभारा। 4 घड़ी में सब गंगा जी के पार उतर गए। तब भरत जी ने उतरकर सबको संभाला। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। प्रात क्रिया करि मातु पद, बंद गुरहि सिरुनाई। आगे किए निषाद गण, दीन उकट कुचलाई। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। प्रातः काल की क्रियाओं को करके माता के चरणों की वंदना कर और गुरु जी को सिर नवाकर भरत जी ने निषाद गणों को रास्ता दिखलाने के लिए आगे कर लिया और सेना चला दी। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब हो ही सुखारे। कियौ निषाद नाथ अगुआई, मातु पाल की सकल चलाई। साथ बोलाई भाई लघु दीना, विप्रन सहित गवन गुरु कीन्हा। निषाद राज को आगे करके सब माताओं की पालकियां चलाईं। छोटे भाई शत्रुघ्न जी को बुलाकर उनके साथ कर दिया। फिर ब्राह्मणों सहित गुरु जी ने गमन किया। आप सुर सरिह कीन प्रणामु, सुमिरे लखन सहित सिय रामू। गवने भरत पया देहि पाए, को तल संग जाहि डोरियाए। तदंतर आप भरत जी ने गंगा जी को प्रणाम किया और लक्ष्मण सहित श्री सीताराम जी का स्मरण किया। भरत जी पैदल ही चले। उनके साथ कोतल बिना सवार के घोड़े बागडोर से बंधे हुए चले जा रहे हैं। कहीं सुसेवक बारहि बारा, होई है नाथ यस यशवारा। राम पया देहि पाए सिधाए, हम कहरथ गज बाजी बनाए। उत्तम सेवक बार बार कहते हैं कि हे नाथ आप घोड़े पर सवार हो लीजिए। भरत जी जवाब देते हैं कि श्री रामचंद्र जी तो पैदल ही गए और हमारे लिए रथ, हाथी और घोड़े बनाए गए हैं। सिर भर जाऊं उचित यस मोरा, सब ते सेवक धर्म कठोरा। देखि भरत गति सुनि मृदुबानी, सब सेवक गण गरहि गलानी।
मुझे उचित तो ऐसा है कि मैं सिर के बल चलकर जाऊं। सेवक का धर्म सबसे कठिन होता है। भरत जी की दशा देखकर और कोमल वाणी सुनकर सब सेवकगण ग्लानि के मारे गले जा रहे हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। भरत तीसरे पहर कह, कीन्ह प्रवेशु प्रयाग। कहत राम सिय उमगी उमगी अनुराग। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। प्रेम में उमंग उमंग कर सीताराम सीताराम कहते हुए भरत जी ने तीसरे पहर प्रयाग में निवेश किया। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। झलका झलकत पायन कैसे, पंकज को सकन जैसे। भरत पयाद आए आजो, भयउ दुखित सुनि सकल समाजू। उनके चरणों में छाले कैसे चमकते हैं, जैसे कमलों की कली पर ओस की बूंदें चमकती हों। भरत जी आज पैदल ही चलकर आए हैं। यह समाचार सुनकर सारा समाज दुखी हो गया। खबर लेन सब लोग नहाए, कीन प्रणाम त्रिवेणी आए। सविधि सितासित नीर नहाने, दिए दान मैसुर सन्माने। जब भरत जी ने यह पता पा लिया कि सब लोग स्नान कर चुके हैं, तब त्रिवेणी आकर उन्हें प्रणाम किया। फिर विधि पूर्वक गंगा यमुना के श्वेत और श्याम जल में स्नान किया और दान देकर ब्राह्मणों का सम्मान किया। देखत श्यामल धवल हलोरे, पुलकी शरीर भरत कर जोरे। सकल काम प्रद तीरथ राजो, वेद विदित जग प्रगट प्रभाव। श्याम और सफेद यमुना जी और गंगा जी की लहरों को देखकर भरत जी का शरीर पुलकित हो उठा और उन्होंने हाथ जोड़कर कहा, हे तीर्थराज, आप समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। आपका प्रभाव वेदों में प्रसिद्ध और संसार में प्रकट है। मांगऊ भीख त्याग निज धर्मु, आरत काहन करई कुकर्मु। अस जिय जानि सुजान सुदानी, सफल करहि जग जाचक बानी। मैं अपना धर्म न मांगने का क्षत्रिय धर्म त्याग कर आपसे भीख मांगता हूँ। आर्त मनुष्य कौन सा कुकर्म नहीं करता। ऐसा हृदय में जानकर सुजान उत्तम दानी जगत में मांगने वाले की वाणी को सफल किया करते हैं, अर्थात वह जो मांगता है सो दे देते हैं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। अर्थ न धर्म न काम रुचि, गति न चहु निर्वाण। जन्म जन्म रति राम पद, यह वरदानु नयान। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। मुझे न अर्थ की रुचि इच्छा है, न धर्म की, न काम की और न मैं मोक्ष ही चाहता हूँ। जन्म जन्म में मेरा श्री राम के चरणों में प्रेम हो, बस यही वरदान मांगता हूँ, दूसरा कुछ नहीं। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जानहु राम कुटिल कर मोहि, लोग कहूँ गुरु साहिब द्रोही। सीताराम चरण रति मोरे, अनुदिन बढ़ऊँ अनुग्रह तोरे। स्वयं श्री सीतारामचंद्र जी भी भले मुझे ही कुटिल समझें और लोग मुझे गुरुद्रोही तथा स्वामी द्रोही भले ही कहें, पर श्री सीताराम जी के चरणों में मेरा प्रेम आपकी कृपा से दिन दिन बढ़ता ही रहे। जलदु जन्म भर सुरत बिसारऊँ, जाचत जलुप निपाहन डारऊ।
चातक रटन घटे घट जाई, बढ़े प्रेम सब भांति भलाई। मेघ चाहे जन्म भर चातक की सुधि भुला दे, और जल मांगने पर वह चाहे वज्र और पत्थर ओले ही गिरावे, पर चातक की रटन घटने से तो उसकी बात ही घट जाएगी, प्रतिष्ठा ही नष्ट हो जाएगी। उसकी तो प्रेम बढ़ने में ही सब तरह से भलाई है। कन कहीं बान चढ़ई जिमिदाहे, तिम प्रियतम पद नेम निबाहे। भरत बचन सुनि माझ त्रिबेनी, भई मृदुबानी सुमंगल देनी। जैसे तपाने से सोने पर आग चमक आ जाती है, वैसे ही प्रियतम के चरणों में प्रेम का नियम निभाने से प्रेमी सेवक का गौरव बढ़ जाता है। भरत जी के वचन सुनकर बीच त्रिवेणी में से सुंदर मंगल देने वाली कोमल वाणी हुई। तात भरत तुम सब विधि साधु, राम चरण अनुराग यगाधु। बादि गलानि करहु मन माही, तुम सम रामई को प्रिय नाही। हे तात भरत, तुम सब प्रकार से साधु हो। श्री रामचंद्र जी के चरणों में तुम्हारा अथाह प्रेम है, तुम व्यर्थ ही मन में ग्लानि कर रहे हो। श्री रामचंद्र को तुम्हारे समान प्रिय कोई नहीं है। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। तनु पुल क्यों ही हर सुसुनी, बेनि बचन अनुकूल। भरत धन्य कहि धन्य सुर, हर्षित बरसहि फूल। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। त्रिवेणी जी के अनुकूल वचन सुनकर भरत जी का शरीर पुलकित हो गया, हृदय में हर्ष छा गया। भरत जी धन्य हैं कहकर देवता हर्षित होकर फूल बरसाने लगे। देवी पूज पद कमल तुम्हारे, सुर नर मुनि सब होहि सुखारे। जय श्री राम।